ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦਿ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਨਾਨਕ ਅੰਗਦ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਪਦਬੰਧ ਰਾਮਦਾਸ ਅਰਜਨ ਗੁਰ ਬਰ ਸ੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਹਰੀ ਰਾਏ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਗੁਰ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਚੰਦ ਦਸਵੇਂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਗੁਰੂ ਨਮੋ ਚਰਨ ਅਰਬਿੰਦ ਗਮ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗਿਆਨ ਹੈ ਮਾਨਕ ਭਗਤ ਵੈਰਾਗ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਉਦਦ ਬੰਦੋਂ ਕਰ ਅਨੁਰਾਗ ਅੰਤਨ ਪਾਵਤ ਦੇਵ ਸਵੈ ਮੂਲ ਇੰਦਰ ਮਹਾ ਸਿਵ ਜੋਗ ਕਰੀ ਹੁਣ ਵੇਦ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿਚਾਰ ਰਹਿਓ ਹਰ ਜਾਪ ਨ ਛੱਡੋ ਏਕ ਕਰੀ ਮਥੁਰਾ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਦੀਨ ਦਿਆਲ ਹੈ ਸੰਗਲ ਸੁਰਚ ਨਿਹਾਲ ਕਰੀ ਰਾਮਦਾਸ ਗੁਰੂ ਜਗ ਤਾਰਨ ਕਉ ਗੁਰਜੋਤ ਅਰਜਨ ਮਾਹੇ ਧਰੀ ਦੇਵਪੁਰੀ ਮੈਂ ਗਇਓ ਆਪ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਭਾਇਓ ਹਰ ਸਿੰਘਾਸਨ ਜੀਓ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤਾਹੇ ਬਿਠਾਇਓ ਰਹਿਸ ਕੀਓ ਖੁਰ ਸੁਰ ਦੇਵ ਤੋਹੇ ਜਸ ਜੈ ਜੈ ਜੰਪੇ ਅਸੁਰ ਗਏ ਤੇ ਭਾਗ ਪਾਪ ਤਨ ਭੀਤਰ ਕੰਪੇ ਕਾਟੇ ਸੋ ਪਾਪ ਤਿਨਕੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜਿਨ ਪਾਇਓ ਸਤਰ ਸਿੰਘਾਸਨ ਕਿਰਥਮੀ ਗੁਰ ਅਰਜਨ ਕਉ ਦੇ ਆਇਓ ਤਰਨ ਗਗਨ ਅਵਖੰਡ ਮੈਂ ਹੈ ਜੋਤ ਸਵਰੂਪੀ ਰਹਿਓ ਭਾਰ ਭਨ ਮਥੁਰਾ ਕੁਛ ਭੇਦ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਪ੍ਰਤੱਖ ਹਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਪਖਤ ਪਾਵਨ ਦੀਨ ਬੰਧੂ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਸੇ ਸਰੂਪ ਅਤੇ ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਪੁੰਜ ਆਜ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਿਵਾਜੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਮਾਈ ਭਾਈ ਗੁਰਚਰਨਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਿਵਾਓ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਫਤਿਹ ਗਜਾਓ ਕਹੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਤਾ ਯੋਗ ਹੋ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਸਮੇਂ ਅੰਦਰ ਮਹਿੰਗਾ ਅਨਮੁੱਲਾ ਪਦਾਰਥ ਗੁਰੂ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਧੰਤਾ ਯੋਗ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਸਿੱਖੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਦੇਖਿਆ ਆਖ ਬੁਝਾਇਆ ਸਿਫਤੀ ਸੱਚ ਸਮੇਓ ਤਿੰਨ ਕੋ ਕਿਹਾ ਉਪਦੇਸੀਏ ਜਿਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਿਓ ਉਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸਿੱਖ ਬਣ ਗਿਆ ਜੋ ਕਲਗੀਧਰ ਪਿਤਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਗਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਗੁਰਮੰਤਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਹੋਰ ਇਹਨੂੰ ਕਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੁਛੜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹ ਆਤਮਾ ਨੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਕਦਮ ਸਫਲੇ ਬਿੜਾਉਂਦੇ ਹੋ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਥਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਿਤਨੇਮ ਦੀਆਂ ਬਾਣੀਆਂ ਦੇ ਪਾਠ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਆਤਮਾ ਉਹ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਚਿੱਤ ਬਿਰਤੀ ਇਕਾਗਰ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਮਨ ਬਾਣੀ ਸਰੀਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਆਪ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਸਮਾਉਣਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸੱਚਖੰਡ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਸੋ ਅਗਲੇ ਸਰੂਪ ਸਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੀਵਾਨ 'ਚ ਗੁਰਤਾ ਗੱਦੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਿਤਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵਿਚਾਰਾਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਕੀਤੀਆਂ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਕਾ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਣ ਵਾਲਿਆਂ
बहुत लंबा चौड़ा लिखिया है ते बाणियां कहानियां ता ही याद आउणगियां जे पढ़ांगे जे सुणांगे ते विचारांगे जो भट्टा ने सवैया अंदर कुछ कथन किया है गुरु साहब ने अपनी सिफत आप नहीं लिखी भट्टा ने कहा धरन धरती ते गगन आकाश सारी थाई जी दी जोत पसरी हुई है धरन गगन नव खंड में नौ खंड ते सारा ब्रह्मांड जी दी जोत पसरी हुई है वो हरि अकाल पुरख निरंकार आप ने पन नाम कहण दा ते मथुरा नाम भट दा है ओ गुरु अर्जन साहब सच्चे पातशाह काल पुरख दी जोत ने जिन्हां दे संबंध विच आप जी बैठे हो जिहड़े महाराज साहब मुरदे जिउंदे कीते ते करदे समर्था रखदे है उन्हां नूं कौण जमिया मारन वाला ते शहीदी बाप पाउण वाला सानू जाज दिखाउण लई अजर नूं जर लई कोल सारियां शक्तियां हुंदियां होईयां कुछ करके सानू विखाया है थोड़े समय शॉर्टकट करके कुछ बेनतियां मिलजुल के विचारां करिए गुरता गद्दी दे दित्ती है गुरु रामदास महाराज साहब जी ने पुत्र गुरु अर्जन साहब महाराज साहब जी को ते हुक्म लाया कि यह धरती गुरु नानक पातशाह चरण पा के ते कह गए ने सरयुग तो लैके पवित्र है ते गुप्त है नूं प्रगट करना है ते सब तो पहल देनी है असीं सरोवर की रंभता कर गए हैं अमृतसर सरोवर की रंभता गुरु रामदास महाराज साहब जी करके सन बिचे रह गया सी सचखंड नूं चले गए सारे कार्ज छड्ड के ते पहल इहनूं देनी है इस सरोवर दे विचाले हरि मंदर साडा रूप जाण के उस नूं बणाउणा है सारे कम्मां तों पहल दे के इस प्रकार धरती दे बड़े पारी होम जग तपस्या वेद पाठ कई कुछ हुंदा रहा पिछले समय अनुसार उस नूं आनंद लियाईए तां ही महाराज साहब जी नूं रसना तों कहना पिया डिठे सदे थाव नहीं तुद जिहा बदहो पुरख विधाते तां तू सोहया सोहया सोभनीक ते बदे अमृतसर धरती पुरख विधाते परमेश्वर काल पुरख ने तैनू तेरे वर्गा स्थान इस ब्रह्मंड धरती ते कोई होर नहीं उस पवित्र धरती ते महाराज साहब जी दे पिता दे वचन पालन वास्ते जतन करना शुरू कर दिता है जो सिख संगत आउंदियां ने जो तिल फुल भेटावान लेके आउंदियां ने जिवें हुण तक रवाज है वह सारा तिल फुल भेटावान समगरी आदिक रस्ता बस्ता तिरथी चंद ते नाल महादेव भी थोड़ा बहुत रलिया है ते कुछ होर प्रेमियों अपने साथियों लेके सगता पासों भेटा ले लेंदे ने सब कुछ अपने कब्जे कर लेंदे ने ते संगतां नूं भेज देंदे गुरु अर्जन साहब जी दे लंगर विच लंगर मस्ताने होने शुरू हो गए गुरु की नहीं कर सकता भाना मन की जाच दसी है संतोख रखण की जाच दसी है हिरदियां सिधियां बरता सकते ने हिरदी होंगी थोड़ी जी वस्तु लै लो तो भावें हजार ही छक लैन तो मुके ना सीधी होंगी है सो नवनिधियां सारा सिद्धियां पिछे लगियां फिरन जो हर हिरदे सदा विराए जो रसना तो कह देना सो पूरा हो जाना सब शक्तियां दे माल सतगुरु सच्चे पातशाह जी संतोख रखते ने ते भाणा मनते ने मन विच धीरज रख रखते ने समय बाद भाई गुरदास जी मामा जी लगते सन जो आए है सिक्खी प्रचार करके नदी ब्यास ने वेल दिता है गुरु चरणा च आए है शकल लिखे मिले छोलिया के प्रशादे सुके दे नाल पानी अंदर बुरकी लंघती नहीं खुशक इन्ने होंगे है हैरान होकर पूछे की कारण है धन जोड़न लग गए हो गुरु रामदास महाराज साहब वेड़े तो खुले गफ्फे वरतते सी हजूर हस के कहते साड़ी माता भानी तुहाडी भैण जी अंदर बैठी है उन्होंने पूछ लो जो पूछिया तो दसिया कि सारी करतूत पिरथी चंदी है फिर सिख संगतां नूं जाणू पणवाया जिन्नियां संगतां बाहरों आउंदियां भी जे पिरथी चंद नूं भेटा देनी है तो लै जाओ तो जे गुरु घर लई लियाओ तो इत्थे रख दिओ फिर इकट्ठा कीता सी धन पदार्थ गफे लगने शुरू होए सी कहा सी काहे रे मन चित उदम जा आहर हर जी ओ भरिया सैल पत्थर में जंत उपाए तां करी जका के कर धरिया ये शब्द उदों उचारे हजूर सच्चे पातशाह संगतां नूं पता लगा साढ़े नाल ते धोखा हो रहा है दगा हो रहा है लियाउंदे गुरु घर वास्ते रस्ता बस्ता साभ लैंदा कोई होर चोर
वो कुछ हूँ नहीं हो रहा, सावधान होवो। सारे वीर माई भाई फिर सरोवर की तैयारी करवाई है, हरिमंदर साहब जी की नीह साइनिया मीर जी हाथ तो रखवाई है, उसनु संपूर्ण किया है। तो महाराज साहब सच्चे पातशाह जी गुरु अर्जन साहब जी सो दीन दुनिया के तख्त देने दे मालक हरन पर जाकर नेत्र होर उसका मंत्रण लगाने होर अपने बैठने लई एक नीवी जगह बनवाई हुई सी, उत्थे बैठिया करते सी। जिहड़ा हुण हरिमंदर है ये दुबारा बनिया सिंघां दे वेले सिखां दे वेले इस प्रकार पहला ढा दिता गया सी। ते संत बाबा आनंद सिंह हुणां दा जीवन पढ़ लो, सारी संगत को आप जी नीवां थां मिल बैठने लभदे सी ते उत्थे बैठिया करते सी। धर तराजू तोलिए नवें सो गौरा होए, जे पंगतियां ना दरियावांगे ते हौली हौली रोग वधदा वधदा बाहर तां बहुत वध चुका है। संगत विच आके नहीं कोई वक्री विछाई विछा सकदा, नहीं कोई सिर ते छतरी लै सकदा, नहीं कोई कुर्सी ढा सकदा। ये कानून है, ये कायदा है, भुलदे भुलदे भुल जावांगे। ते जे प्रबंधक आप ही बिठा के कुर्सियां ते आ के गद्दियां विछा के तुहानूं देण, फिर तुहाडा कसूर घट आ ते प्रबंधकां दा ज़्यादा है। पर अंधे एक ना लगे जो बांस बजाइए फूक, ये भी महाराज साहब सानूं लिख के दे गए ने। इस प्रकार गुरु प्यारे समा गुजरता गया, महाराज साहब सच्चे पातशाह महाराज साहब जी ने उजाड़न वास्ते मारन वास्ते अमृतसर लुटन वास्ते की होया सी। पिरथी चंद ने जहपाल जहांगीर नाल उस मौका दे सलबी ते सुलही खान नाल इह दुष्ट चौंकड़ी ने सलाह करके ते सुलही खान नूं चढ़ा के लियाया। ये कि गल है गुरु अर्जन साहब नूं मैं मार दिना अमृतसर लुट लैना सिख भज जाणगे, कब्जा तेरा हो जू। हुण भी यही जोर लगी रहिंदा दिने रात कुर्सियां दे भुखियां मंगदियां तो मंगदियां दा बचो इन्हां तो, ये धर्मी नहीं हो सकते, धार्मिक नहीं हो सकते, ये बंदगी सिमरत परमकारी नहीं हो सकते। बदे चट्टी भरनगे दिने रात, यही मन जिन्हां दे वसदा है। सुलही खां चढ़ के आ गया, फौज लेके चल पिया, पता लग गया। बाबा बुढ़ा जी आदिक होर सिख सेवकों ने बेनती की, महाराज साहब साडा कसूर तो कोई नहीं, रब का ना ही लेंदे हैं, सेवा ही करते हैं, तो सानू चाहिदा है कि चिट्ठी लिख के इन्हां तक पहुँचा दईए कि साढ़े तो क्यों नजायज चढ़ के आए हो, कि साडा कसूर है। प्रथमे मता ज पत्री जलाओ, पत्री चिट्ठी नूं कहिंदे है। महाराज साहब कहिंदे नहीं लोड़। फिर दुतिया मता दोई मानुख पहुँचावो, दूजा मता सलाह साड़ी है, दो मानुख बंदे भेजदी अपने वालों सवाई देई है कि क्यों फौज चढ़ के आ रही है, असी की कसूर किया है। हजूर कहिंदे नहीं लोड़। फिर तृतीया मता कुछ करो उपाया, मैं सब कुछ छोड़ प्रभु तू ही दिया। तीजा मता है महाराज साहब साडा, फिर उपाय करिए, कोई जतन करिए, हथियार शस्त्र कट्ठे करिए, आया नाल मुकाबला करांगे, मार के मरांगे, ऐवें क्यों मर जाना है। सो साडी फिर तीजी सलाह ये है महाराज साहब कहिंदे नहीं, मैं सब कुछ छोड़ प्रभु तू ही दिया। परमेश्वर नूं ध्याओ, उस नूं याद करो जिस नूं साजन राक्षसी दुश्मन कमल विचार, शाहे न छके ते शाहे को दुश्मन निहबल जात गुवार। उहदे शाहे परछावे वल भी कोई सो नहीं सकदा, जिस करता पुरख खलोवा वाल ना विंगा होवा। एक रोम भी शरीर का कोई विंगा नहीं कर सकता जे मालक की मर्जी होवे, उहदा हथ सिर ते होवे। यही कुछ होया ही सुलही खां चढ़ के आया है, भावें बढ़ाई कर दिती हुई है, किन्नी जमीन भी मिल गई है, थाम भी मिल गए ने, अपना नवा हरिमंदर बनाउन लगा, नवा सरोवर बनाउन लगा, भट्ठे चाढ़े ने, इट्टां पाईआं ने पकाउन वास्ते। आप शरीर किरिया करन लई बह गया पिरथी चंद, ते सुलही खां घोड़े समेत अगे वध गया, ते घोड़े ने मारी छाल ते पजावे भट्ठे ते चढ़ गया, बल दी अग विच डिग पिया, समेत सुलही खां दे घोड़ा सड़ के मर गया। जिहड़ा मुसलमान सड़ के मरे उहनूं नापा कहिंदे है। इस प्रकार सुलही का हाथ कहीं ना पहुँचा, सुलही होए मुआ नापाक। गरीबां उपर जे खिंजे गाड़ी, सो महाराज साहब ने अग विच साड़ दित्ती, कात पठार खसम सिर कट्टिया,
ਖਿਨ ਮੇ ਹੋਏ ਗਿਆ ਹੈ ਖਾਕ ਲੰਬੇ ਚੌੜੇ ਸੁੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਨੇ ਇਹ ਆਸ ਪੂਰੀ ਨਾ ਹੋਈ ਇਹਦਾ ਕੇਸ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਜੰਤਰਾਂ ਮੰਤਰਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਭਤੀਜਾ ਸਲੱਬੀ ਖਾਂ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਦਾ ਵਾਰ ਲੈਣ ਵੈਰ ਲੈਣਾ ਹੈ ਰਸਤੇ 'ਚ ਆਉਂਦਿਆਂ ਇੱਕ ਹਸਨ ਖਾਂ ਪਠਾਨ ਜੋ ਨੌਕਰ ਸੀ ਉਸਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਮਿਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਭਾਵ ਤਨਖਾਹ ਆਪਣੀ ਮੰਗੀ ਉਹਨੇ ਅੱਗੋਂ ਉਸਨੂੰ ਗਾਲ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਉਸਨੇ ਗਾਲ ਦਾ ਉੱਤਰ ਤਾਂ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਪਰ ਖੰਡਾ ਖਿੱਚ ਕੇ ਸਿਰ ਧੜ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਲੱਬੀ ਖਾਂ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਵੀ ਕੇਸ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਬਣਾਇਆ ਅਤੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਡਾਕੂ ਧਾੜ ਵੀ ਬਿਠਾਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਵਿਰੋਧੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਈਰਖਾਬਾਜੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਗਾਂ ਵੀ ਇੰਨਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚਿੱਥ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਆਸ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ ਸਮਾਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗਿਆ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ 1638 'ਚ ਗੁਰਤਗੱਦੀ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੋਏ ਨੇ ਅਤੇ ਦੋ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਪਹਿਲੀ ਨਿਰ ਸੰਤਾਨ ਸਰੀਰ ਛੱਡ ਕੇ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਮਾਹੋ ਪਿੰਡ ਵਿਖੇ ਗੰਗਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਹੈ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਚੰਤਨਵੰਤੀ ਦੀ ਪੁੱਤਰੀ ਸੀ ਵਿਵਾਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਚੌਣੀਆਂ ਵਪਾਰੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇਈਏ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਮਦੇ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਖਾ ਉਸ ਵਿੱਚੋਂ ਪੁੱਤਰ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਪਰ ਕੋਈ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਕਾਫੀ ਸਮਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਹੈ ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਘਰ ਵਾਲੀ ਪਤਨੀ ਕਰਮੋ ਨੂੰ ਸੋ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਕਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਮੇਰੇ 'ਚ ਬੜੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਉਤਰੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਇਹਦੇ ਘਰ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਮਿਹਰਬਾਨ ਨੇ ਗੁਰੂ ਬਣਨਾ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਤਾਨੇ ਅਤੇ ਮਿਹਣੇ ਅਤੇ ਬੋਲ ਅਤੇ ਕਬੋਲ ਉਹ ਨਾ ਸਹਾਰਦੀ ਹੋਈ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਗੱਦੀ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹੋ ਸੰਗਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਲਿਜਾਂਦੀਆਂ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬੜਾਓ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਵਾਰਸ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਪਰ ਆਪਣੇ ਵਰਤਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਜਾਓ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਕੋਲ ਗਈ ਹੈ ਮਾਤਾ ਰੱਥ 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਬਲਦ ਨਾਲ ਜੁੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਗੱਡਾ ਘੱਟਾ ਉੱਡਿਆ ਘੁੰਗਰੂ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਨਵਰ ਉੱਡੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਕੋਈ ਪਤਾ ਸੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਗੁਰੂ ਕੇ ਮਹਿਲ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਕਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੱਧਰ ਭਾਜੜ ਪੈ ਗਈ ਕਿ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਆ ਰਹੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣ ਬਣ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਮਹਿਲਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਸੂਰ ਵਾਂਗੂੰ ਘੁਰ ਘੁਰ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ ਆਏ ਪਦਾਰ ਛਕੇ ਅਤੇ ਕੋਈ ਵਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਵਾਪਸ ਗਏ ਫਿਰ ਦੱਸਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਦੀ ਜਾਜ ਨਹੀਂ ਆਈ ਆਪਣੀ ਹੱਥੀਂ ਦੁੱਧ ਨੂੰ ਜਾਗ ਲਾ ਕੇ ਦਹੀਂ ਬਣਾਓ ਆਪਣੀ ਹੱਥੀਂ ਬਧਾਣੀ ਨਾਲ ਰਿੜਕੇ ਲੱਸੀ ਬਣਾਓ ਨਾਲ ਗੰਢੇ ਦੇ ਚਾਰ ਜੋ ਸ਼ਾਹ ਵੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਣ ਲਈ ਆਪ ਨੰਗੀ ਪੈਰੀ ਫਿਰ ਚੱਲ ਕੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੌਕੇ ਲੈ ਕੇ ਪਦਾਰਥ ਜਾਓ ਜ਼ਰੂਰ ਵਰਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜਦੋਂ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਈ ਹੈ ਉਸ ਮੌਕਾ ਭੁੱਖ ਵੀ ਡਾਢੀ ਬਹੁਤੀ ਲੱਗੀ ਸੀ ਬਹਿ ਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਛਕਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਐ ਸਮੇਂ ਆਖ ਦੀ ਅੱਖ ਹੋਈ ਇੱਛਾ ਤੁਮ ਸਭ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਤੁਮਰੇ ਗ੍ਰਹਿ ਪਰੜੇਗਾ ਜੋਧਾ ਜਾਂਕਾ ਬਾਲਗੁਰ ਕਿਰੂ ਨਾ ਸੋਧਾ ਰੁਪੇ ਛਕੇ ਮਰੋਰੇ ਜੈਸੇ ਤੁਰਕ ਸੀ ਸੋ ਫੋਰੇ ਤੈਸੇ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਨਾਮ ਕਹਾਵੈ ਬਹੁਤ ਦੁਸ਼ਟਨ ਕੋ ਮਾਰ ਗਰਾਵੈ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਨਾਮ ਉਹਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਧਾਰ ਕਿਰਪਾਨ ਬੈਠੇਗਾ ਪੁਰ ਤਖਤ ਅਕਾਲ ਇਹ ਸਾਰੇ ਵਾਰ ਉਹਦੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਔਰ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਸੀ ਸੂਰ ਵਾਂਗੂੰ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਕਦਾ ਭਲਾ ਹੋਊ ਕਿ ਇਹਦੇ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਪੈਦਾ ਹੋਊ ਨਾ ਉਹ ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਕਰੂ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦਊ ਘਰੋਂ ਪਰ ਨਗਰ ਬਾਹਰ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਸੂਰ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਸਥਾਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਦਾਸ ਵੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਦੇ ਵੇਖ ਲਿਓ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਸੂਰ ਦਾ ਅੰਤ ਕੀਤਾ ਸੀ ਫਿਰ ਆਪ ਜੀ 1652 'ਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਛੋਟੀ ਅਵਸਥਾ ਸੀ ਅਜੇ ਅਤੇ ਚੰਦੂ ਦੀ ਪੁੱਤਰੀ ਸਦਾ ਕੌਰ ਛੋਟੀ ਅਵਸਥਾ 'ਚ ਬਾਬਚੀਆਂ ਬੱਚੇ ਵਿਆਹ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾਈਆਂ ਜਾਂ ਬ੍ਰਾਹਮਣਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਕਹਿ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਲੱਭਦੇ ਲੱਭਦੇ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਦੱਸ ਪਈ ਹੈ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਹਾਂ ਕਰ ਗਏ ਅਤੇ ਜਾ ਕੇ ਚੰਦੂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਹਰ ਜੀਓ ਹੰਕਾਰ ਨਾ ਭਾਵੈ ਵੇਦ ਕੂਕ ਸੁਰਾਵੈ ਪੰਗਤੀਆਂ ਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਨੇ ਹੰਕਾਰ ਕਦੇ ਵੀ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ
काल मूल क्रोधन क्रोध जंगानी लोभ जंगानी मोह जंगानी इत आदिक पंक्तियाँ संस्कृत श्लोकों च मिलदियाँ नाम दुरियाइए उस वक्त उस चुबारे दी इट मोरी नू ला आए हो मैं बपाव वजीर बारशाह दा नेड़े बहन वाला मेरा हुक्म चलता है तो मन खाने साधा नू मेरी पुत्री दे आए हो चलो सगन तोड़ दियो मेरी पुत्री सिखा दी माता दिखाऊगी ये हंकार भरे बचन गुरु की संगतां नू पता लगा उस मौका उन्होंने पसंद ना किते पुत्र जुड़ी हुई है सगन पैन लगा तेल जी ने लिया के चिट्ठी फड़ाती महाराज साहब संगत वालों है सगन पाउण तो पहला पढ़ लो जो पढ़ी तो फिर संगतां नू माण देण लई वडियाई देण लई हजूर सच्चे पातशाह ने ना कर दिती उस मौका सगन मोड़ता तो होर गरीब सिख सानू फिर अपनी पुत्री का सगन देवे भावें तीन बच्चियों बारे हाँ उदो ही हो गई सी एक दी जगह फिर शादियां भी महाराज साहब जी ने करवाइया संगतां दा बचन नहीं सी मोड़दे संगतां दा अपने प्यारियां नू पुत्रां तों वध मान देंदे सी इस प्रकार समा गुजरदा गया जो सगन मोड़ता तो हंकारी चंदू ने अपनी बिजती समझ लई तो फिर धक्के फिर रिश्ता देना चाहता सी जितों एक प्रसाद का मुढ़ बजा तो गुरता गद्दी नान देन तो पृथ्वी चंद तो वड्डे भरा तो मुढ़ बजा इवें गुरमुखो समा गुजरता गया महाराज साहब छेवें सरूप की शादी हो गई साहब सच्चे पातशाह महाराज साहब गुरमुखो माया की खेचल ना करो कहना पैंदा है कथा करद्या करद्या विच सतगुरु कृपा कारण महाराज साहब भावें देना लैना पुछना कहना गोब सुनाए ये दुनिया चलाउण वास्ते रीति बनाई है करते पुरख ने इस प्रकार सेवा करत होए निहकामी तिसको होत प्राप्त स्वामी सतगुरु कृपा करन महाराज साहब जी समा इस प्रकार गुरमुखो गुजरदा गया है ते फिर आने वाले समय च की होया दुहत चौकड़ी ने बड़े होर भी जतन किते जहांगीर नू घोड़े तो डिग पिया कहिंदे कारण जन्म साखी देखो जन्म साखी जी चोरी हो गई है गुरु अर्जन साहब के कोला दे मालक महान पुगियां आत्मा बाबा बुढ़ा जी ते भाई गुरदास जी सालो जी ते बैलो जी ते कल्याणा जी पंजे ब्रह्म बस्ता दे मालक सन तिन्हां नू सद करके छेवें सरूप हरगोबिंद साहब जी नूं उन्हां दे कोल खड़िया करके कि बाबा जी योग ने हुण ठीक गुरता गद्दी दे महाराज साहब इहो जिहे बचन क्यों करदे हो असीं लाहौर जाणा है ते वापस नहीं आउणा इस प्रकार इन्हां पंजां दी सरपरस्ती हेठ तिलक दे आई सी बकरमा कर आए छेवें पातशाह जी दियां ते नाल लै ले सो जेठा पैड़ा विधि चंद लंघा पुराणा ये पंज महात्मा बंदगी वाले नाल लै ले पंजां दी सरपरस्ती हेठ गुरत गद्दी ते नियुक्त कर आए आप जी लाहौर जांदियां होईआं सो गोविंदगढ़ साहिब तो पिस्सी चापा आप जी ने अर्थमल नूं सद्या जो मामे का पुत भरा लगता सी उसनों सारी हालात दसी कि असी शहीदी पाउण चले हैं साडा ज्योति जोर समाउण का समा है कहिंदा जी नहीं तुसी अजे शरीर ना दुनिया तो खड़ो नहीं ये हुण समा आ गया है जी तुहाडे थां मैं शरीर छड़ दिंदा ते प्यार इहो जिहा होना चाहीदा है जिस प्यारे सुने हो तिस अगे मर चलीए त्रिग जीवन संसार ताके पाछे जीवना नहीं मारा सकते धुरों साडी ड्यूटी लगी है शहीदी पाउण की कुरबानी देण दी ते असीं किवें जीवांगे आप जी दा विछोड़ा किदां सहारांगे अर्थ मल साडे तो केवल 40 दिन बाद तेरा भी अंत है सचखंड सानूं आण मिली हौसला दे के लाहौर पहुँच गए ने जिहड़े सिख संगतां प्यार नाल याद करदे उन्हां दे घरां विच गए ने ते लंबा चौड़ा प्रसंग है पालकी जा रही है चंदू ने वेख लिया कौन है पता लगा भी गुरु अर्जन सड़ बल गया जहांगीर कोल भज के गया कहिंदा जी तुसां इहनूं तनखाह डन वी लाया होया 2 लाख रुपए का उह संगतां तों पूजा करवाउंदे फिरदे आ चाहीदा सी पहलां तुहाडे कोल आउंदे उह किसे दी परवाह ही नहीं करदे कोल चोर रखदे आ जिहनूं जल्दी सद्दो नहीं ते इत्थों चले जाणगे इहो जिहे बड़े यतन किते जहांगीर ने सद लिया सभा लगी है वचन बिलास होए ने वेखदे आ दर्शन करदे आ जिस मिली है मन होए आनंद सो सतगुर कहिए मन की दुविधा बिन सजाए हर परम पद लईए पंक्तियाँ सुनिया
कोई बोले राम राम, कोई खुदाए, कोई सेवे कुसाइया, कोई अलाए, कारण करण क्रीम कृपा तारड़ी हीम, कोई नावे तीर्थ, कोई हज जाए, कोई करे पूजा, कोई सिर नवाए, कोई करे ओढ़े नील, कोई सफेद, कोई कहे तुर, कोई कहे हिंदू, कोई बस पे, कोई सिर बिंदू, कहो नानक जन हुक्म पछाता, प्रभु साहब का तिन भेद जाता, आदि होर भी पंक्तियाँ ते होर भी शब्द सुने तसली हो गई कि गलत बोलता है चंदू, ये कुछ नहीं जो ये कहिंदा है। जहांगीर ने कितने जाना सी, तैयारी कर ली, तो तुसी महाराज साहब जाओ, जेड़ा इन्हां नूं भाव डन लाया वो मैं वसूल कर लूँ, ये साल का मामला रहिंदा भी गिरा लूँ, तो मैनू रहन दिओ, तो मैं फिर आऊँ तुहाडे कोल, ते अर्जन नूं मैनू दे जाओ। सुखार उहने कित्थों करना सी, गुरु साहब सच्चे पातशाह जी ने पाल की समेत लै लिया, नाल गुरु के पंजे सिख लै लिया, तो नेरा हो गया, अपनी बहेली जाके लै गया, उस थां ते जाके फिर यही बार बार दुरियाया, मैं तुहाडा लगा हुआ डन 2 लख मुआफ करवा दिना, तुसी मेरी पुत्री का रिश्ता लै लो। संगतां दे बचन मूँह बचन जो कढ दित्ते ने, असी कोई बच्चे नहीं, इस प्रकार खरीदण वाले नहीं, डरन वाले नहीं, ये गल नहीं कदे हो सकती। फिर ना आखी, फिर जतन किया, वेखो फिर मेरी ताकत, सिपाहियों नूं कहिंदा भी सिखां नाल दियां नूं रस्सियां नाल डेड़ी ते बन्न दिओ, ते इन्हां नूं ना सौण देना, ते ना लम्मे पैण देना, ते ना खलोण देना, ते ना बोलण देना, ना कुछ पीण देना, ते ना कुछ खाण देना। ये 5 सजावां दे के एक थां ते बैठे रहण, ये सजा दे के चले गया, ते जतन करन जे तरले करन, ते फिर 1 लख रुपया लै के पानी का प्याला देना, ते 1 लख लै के प्रशादा देना। इस प्रकार की महाराज साहब का बिगाड़ सकता सी, सारी सृष्टि दियाँ सारिया शक्तियाँ जिन्हों के अधीन ते वस विच ने, अगले दिन आके फिर यही गल किवें पूरी हो सकती सी। दुनियावी बंदा समझदा सी, ते कई दुनिया के लोग हुण भी बंदा ही समझते हैं अवतारा पैगंबरा नूं, पर साहब गुरु ग्रंथ साहब की बाणी विच पंक्तियां ने, मानस का कर रूप न जान, मिली न थामी थान, रास बाद विचरदा आया, इकट्ठे होए बजुर्ग रोज गल्लां करनियां, ज्ञानी जी होया की सी, छेवें पातशाह ने प्यो का बदला लै लिया कुरबान चुक ली, नवें पातशाह शहीद, दसवें पातशाह ने कुरबान चुक ली, प्यो का बदला लै लिया, मैं गल्लां बनाईयां, ते तुहाडे नालों ते मूर्ख दूजियां मतां वाले चंगे ने, जिन्हां इतिहास लिखिया ते कई फिर गवाहियां पाईयां अपनियां, पाप काल की जोत अवतार पैगंबर सी, सधारण बंदा नहीं सी, बंदा होवे ते डर जावे, बंदा होवे ते खरीदिया जावे। फिर कह गया भी हुण रेत गर्म करो, रेत का सुभाव पत्थर हुंदा छोटा छोटा, आम धरती नालों ज़्यादा तपदी है, आम धरती नालों ज़्यादा ठरदी है, कड़ाहे च पा पा के गर्म कर करके थले भी रेत गर्म बिछाई है, उत्थे बिठा के सिर च भी रेत पाई है, फिर आस पूरी नहीं हुई, अगले दिन आण के हुण तत्ती तवी ते बिठाओ, इस प्रकार बिठा लिया, फिर देग विच उबालो, उबाल लिया, बड़े जतन किए, ते भागा वाली आत्मा चंदू दी नौ सिख दी पुत्री रात मिठा पानी घोल के ते नाल कुछ चूरी पदार्थ लैके आई, पता लगा इन्ने दिन हो गए ना पानी ते ना सौण दिता ते ना खाण दिता ते ना बोल दिंदे है, या सजावा ते इन्नी गर्मी सारे साल चों वध गर्मी इन्हां दिनां च पैंदी है। सो ग्रीखम रुत अत गाखड़ी, जेठ अखाड़े काम जियो, काम नाम है गर्मी का, गाखड़ी नाम है सख्त रुत, इस महीनिया की इन्हां दिनां च ते कौन जम्मिया, 5 दिन बंदा कढ जावे, 5 तत् कहना मनदे ने, आग्या विच ने, आप जी दे बचन ने, आपद कटे उन्हां जात प्रेम रह चरण कमल संग, दावन बधे उन्हां जात विधे मन दरस मग, सो पाप जरे उन्हां जा रहे जंतु धूर लग, नीर न साक्ष बोल चले हर पंथ पग, नानक रोग दोख अग मोहो छिदे हर नाम खग। इन्हां दे अर्थ करिए ते फिर आनंद आउंदा, घड़ी भी डराउंदी है, विसार करन नूं चित नहीं करदा, आपद शायतर कट नहीं सकदा, बचन ते प्यार वाले कोई मोड़ नहीं सकदा, ते दावन रस्सी बंध नहीं सकदी, ते अग्नि सार नहीं सकदी, ते पानी रोड़ नहीं सकदा, जिन्हां कोल नाम रूपी खग खंडा है,
उन्होंने कौन जमिया साड़ दे अगली सेक लाणों हट गई। बजूर कहते नहीं तू अपना कार्य करी चल। प्रहलाद भगत नूं अग ने नहीं सी साड़िया, इस प्रकार तत्ते थम न लाए ता नहीं सी सड़िया। विधि चंद नूं भट्ठी च नहीं सी सड़िया, देवी चंद दी गर्म सड़ाइया अखां च टोकियां नहीं सी कुछ विगड़िया। कई प्रमाण होर ने कबीर जी नूं अग च साड़िया नहीं सी सड़िया। गुरु नानक पाशाह नूं पलकड़ चिणके अग लाई सी नहीं सी सड़े, जो ते उही सी ना। ये सानू जाच दिखाउणी है, अजर नू जरना ते भाणा मरना पर ज्योति जोर गवाउणा है ते लेखे इन्हां दे अपना शरीर लाउणा। आखरी सजा कहिंदे इतना नहीं मनदे ते बुचड़ा कोल जाओ, ताजी गऊ मरी जां मरवाओ उहदा हवाब का चन लाओ, खल लाओ उहदी जिहड़ी लहू नाल निबड़ी होवे। ਲੈ ਆਉਂਦੀ ਇਹ ਸਜਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ, ਖੋਤੇ ਜੀ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਚੰਮ ਚੰਮ ਵਿੱਚ ਸਰੀਰ ਮੜ ਦੇਣਾ, ਚਾਰ ਸਵੇਰੇ ਵਲੇਟ ਕੇ ਸੋਏ ਨਾਲ ਸੀ ਦੇਣੀ, ਧੁੱਪੇ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਖਲ ਨੇ ਸੁੱਕ ਕੇ ਇਕੱਠੀ ਹੋਣਾ, ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਚੁੜ ਚੁੜ ਕੇ ਪ੍ਰਾਣੀ ਨੇ ਮਰਨਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਆਹ ਸਜਾ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਅਤੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੀ ਪੁੱਤਰੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲੈ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰੂੰਗਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵੀ ਲੁੱਟੂੰਗਾ। ਇਹ ਯਤਨ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਧਰਮ ਤੋਂ ਹੀ ਹਵਾਲਾ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਰਤਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਦਿਨ ਤਾਂ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹਜ਼ੂਰ, ਫਿਰ ਜ਼ਬਾਨ ਖੋਲ੍ਹੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਨੂੰ ਚਿੱਤ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਕੁਝ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੰਨੇ 'ਚ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਆਸ ਪੂਰੀ ਹੋ ਚੱਲੀ ਹੈ, ਜਾਓ ਵੀ ਲੈ ਜਾਓ ਇਸ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਲਾ ਭਾਰਤ ਸਿਆਂ ਨਾਲ ਬੱਧੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਲਓ। ਉਹਨਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਕੁਝ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸਾਈਂ ਮੀਆਂ ਮੀਰ ਨੇ ਮੰਗ ਮੰਗੀ, ਹੋਰ ਕਈਆਂ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗ ਮੰਗੀ, ਨਾ ਕਰਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਨੇ ਮੰਗ ਮੰਗੀ। ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਨਾ ਕਹੋ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਉਂਗਲੀ ਹਿਲਾ ਦਿਓ, ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਦਿੱਲੀ ਲਾਪੁਰ ਲਗਰ ਮਲਗਰ ਵਿਸਾਲੇ, ਅਬ ਲੇਮੂ ਹਾਥ ਉਠਾਲੇ, ਦੋਨ ਭਰਾਉਂ ਜਿਉਂ ਕਰਤਾਰੀ, ਦਿਓ ਭਗਨ ਕਰ ਲੱਗੇ ਨਾ ਬਾਰੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ ਲਾਹੌਰ ਦੋਵੇਂ ਨਗਰ ਵਿਸਾਲ ਵੱਡੇ ਨੇ, ਵਿਰਾਟ ਰੂਪ ਮੈਂ ਧਾੜ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਧਰਤੀ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਪੜਾ ਕੇ ਭੋਰ ਕੇ ਟੀਮ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਐਵੇਂ ਆਓ ਜਿਵੇਂ ਤਾੜੀ ਵੱਜਦੀ ਹੈ, ਗਿੱਧਾ ਵੱਜਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਿੱਖ ਜੋ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਜਰ ਨੂੰ ਜਰਿਆ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਰਦਾ, ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸਹਿਜ ਖੇਡ ਹੈ। ਉਸ ਮੌਕਾ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਹੋਏ ਨਾ ਸਿੱਖਾਂ ਸਮੇਤ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਇਸ ਹਵਾਲੀ ਦੀ ਪਿਛਲੀ ਛੋਟੀ ਬਾਰੀ ਥਾਣੀ ਲੈ ਜਾਵੋ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਵੀ ਪਿਆਸੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਚਲੋ ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਰਾ ਰੱਖਿਓ। ਰੱਖ ਲਿਆ ਪਹਿਰਾ ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਚਲੇ ਗਏ ਨਦੀ ਦੇ ਕੰਢੇ 'ਤੇ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨਦੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ, ਗਹਿ ਕਰ ਪਦਮ ਲੰਗਾਹ ਪਖਾਰੇ, ਪ੍ਰਿਸ਼ੇ ਜਲ ਮਹਿ ਮਜਨ ਧਾਰੇ, ਵਹਿਰ ਨਿਰਸਪੜ ਸੁਸਕ ਲਿਓ ਹੈ, ਦੇਹ ਅਸ਼ਾਦਲ ਪੁਨਹ ਕੀਓ ਹੈ, ਜਪਜੀ ਪਾਠ ਕਰਤ ਉਰ ਬ੍ਰਹਮਾ, ਦੋ ਸਿੱਖਲ ਕੀ ਥਾਤ ਸੇਮਾ, ਪਨ ਪੰਚੋ ਸੇ ਕੀਨ ਸ਼ਨਾਨੇ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੋ ਪਾਠ ਬਖਾਨੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਖਰੇ ਪਏ ਪਰਵਾਰ, ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣਿਓ ਨਿਰਧਾਰ, ਭੋਗ ਪਾਏ ਕਰ ਸੀਸ ਨਮਾਇਓ, ਸਭ ਸੰਗ ਪਰ ਬਚਨ ਉਚਾਇਓ, ਆਪ ਹਮ ਚਹਿਤ ਲੋਕ ਪਰ ਪਿਆਨਾ, ਕਿਰਜ ਬਚਹਿਤ ਸੋਈ ਹਮ ਥਾਨਾ, ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ ਪੰਗਤੀਆਂ ਗਹਿ ਕਰ, ਪਕੜ ਕੇ ਪਦਮ ਖੁੱਲ ਫੁੱਲ ਵਰਗੇ, ਛਾਲੇ ਪਏ ਚਰਨ ਪਖਾਰੇ ਧੋਤੇ, ਚਿਹਰਾ ਧੋਤਾ, ਚਲੀ ਚੁਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਫਿਰ ਨਦੀ 'ਚ ਵੜ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਕਿ ਸੁੱਕਾ ਬਸਤਰ ਲਿਆ, ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਢੱਕਿਆ, ਫਿਰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕੀਤਾ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਕਲੰਗਿਆਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਸੁੱਖ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਣੇ ਹੈ? ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨਤਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਪਰੰਤ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਤੋਂ ਪੰਜ ਪਾਠ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸੁਣੇ, ਭੋਗ ਪਾ ਕੇ ਜਿੰਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮੁਸਕਤ ਘਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁੱਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ ਸੀਸ ਨਵਾ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਲੋਕ ਨੂੰ ਜਾਣਾ, ਸਰੀਰ ਛੱਡਣਾ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਛੇਵੇਂ ਸਰੂਪ ਹੈ। ਉਸ ਮੌਕਾ ਚਾਦਰਾ ਉੱਪਰ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸਰੀਰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਕੁਝ ਕੁ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਸਰੀਰ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਡਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੀ, ਅਤੇ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰਕੇ ਰਾਖ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਰੋੜ ਦਿੱਤੀ ਸੀ,
ये लंबिया चौड़िया विचारा ने देख देख के चंदू आया तो दूरों ही बोलन लग गया, नींदरा सी ना प्यासे सी ना हुण नींद आ गई तुहानू हुण सुख मिल गया। कहिंदे महामूर्खा तेरे लेखे ला के शरीर मर्जी ना छड़ के सचखंड नूं चले गए है, तैनू पापी नूं पाप करन दा समां दित्ता, तैनू जालम नूं जुल्म करन दा समां दित्ता, अजर नूं जरिया। इस प्रकार सचखंड नूं मर्जी ना गए ने चले गए ने, फिर शर्मिंदा हो गया। तो जिहड़ी गुरु के भाव चंदू दी नौ सिख दी पुत्री लै के जल पाणी आई, हजूर नहीं सी छकिया, उन्हें कहा कि गुरु जी तुसीं जर नूं जरी जांदे हो, असीं किदां जिउंदे रहांगे। कहिंदे कल तो उपरंत होर सूरज नहीं चढ़दा, सचखंड चले जाने हैं तो मेरा की बनू, मैं इस दुष्ट दे घर नहीं रहना चाहुंदी। जिहड़ा तू ये मिठा पानी घोल के लियाए हैं, इहदियां छबीलां लगिया करनगियां, उस बीबी दी देण है। इस प्रकार गुरमुख देसां प्रदेशां छबीलां लगदियां ने। कहिंदे बेटी तैनू नाल ही लै जावांगे, अजे इन्नी विचारा हो रही सी ते चंदू दे घरों सुनेहा आ गया भी तेरी नूंह मर गई है। की होया, उहनूं चंगी भली सी, इन्नी क श्रद्धा बनाउण नाल, इन्नी क भावना बनाउण नाल सचखंड नूं गुरु साहिबां दे नाल उह चले गई सी। इस प्रकार गुरमुख प्रसंग ते भावें लंबा चौड़ा सी, कुछ बेनतियां कीतियां ने, कुछ शार्टकट कीतियां ने, समय समय अनुसार बबाणियां कहानियां दरियावांगे ते सानूं ज्ञान होवेगा ना। महाराज साहब सच्चे पातशाह नवें पातशाह ने शहीदी पाई, तलवार सिर ते खड़ी है, ते फिर भी महाराज साहब जपजी साहिब पढ़िया, कहिंदे तलवार तेरी कच्चा तंद नहीं कट सकदी, साडा सिर कित्थों कटणा इन्हें। फिर सुक्की हवा जो लंघ गई सी, उदों भी गुरु के सिखां ने मंग इहो कीती, दिल्ली लापुर बढ़ थाना जिसमें तुरकन जोर महाना, दोनों नगर की छित जेते, आपने फिर उठाऊँ अपने हाथ उठाऊँ अपने तेते। इस प्रकार उदों भी यही मंगन मंग कीती सी, महाराज साहब कृपा करो दोवां नगरां दी जिथे तुरक वसदा परिवार समेत उन्हां नूं नाश कर दे, नहीं अजर नूं करो, असीं मर्जी नाल सचखंड नूं जाणा, कलंकी इन्हां नूं बढ़ाउणा है। इहो जिहियां विचारां मिलदियां ने। जिहड़ियां पंक्तियां पहले सुनाईयां सी कि ना शस्त्र कट सकदा ते ना रस्सी बन सकती है ते ना अग साड़ सकती है ते ना पानी रोड़ सकता, किन्हां नूं जिन्हां कोल उस करते पुरख परमेश्वर का नाम है। मूल मंत्र ते गुर मंत्र, जमण तो रहत, मरण तो रहत, जूना तो रहत, वैर तो रहत, भै तो रहत, वह होंदे ने। एवें नहीं बन के कोई बह जाए सन टोपी सन कपड़ी जुते सनी खुदा, गुरु के सिख बन तो ढिल ना करो, नहीं तो फिर चौरासी भोग दे नहीं जे बनिया जाना, जमद्या मरद्या अगे बड़ा समा लंघ गया तो होर लंघता रहो। दास का ख्याल है वेदों वध बहुता होर नाम बोलना, इन पंक्तियाँ स्वीकार करते हुए रसना सबरी बनाते हुए कहो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।